ओके ओके, मुझे दियो, मुझे दियो। वो गाड़ी निकल रहे हैं। जरा अबे वारस का इस तरफ देखियो, जरा वारस का इस तरफ देखियो जहाँ पे मैंने मार्क किया है। कहाँ पे? ना ना, होलो चाहिए, होलो होलो, एक होलो होगा तो दे दे। सामने गाड़ी। डेढ़ है। यहाँ पे M24 है। गोली चला, उसको रुका। बैठ जा, चल
हमारा गाड़ी 10% डैमेज नहीं हुआ। कहाँ पे? कहाँ पे मार्क कर दे? हाँ मैं ओपन से नहीं गया। कहाँ है कहाँ है? अच्छा हाँ मेरा ही फटा हुआ है। नहीं उसके बाद हाँ लेवल 2 का है, 50% डैमेज है वो। हाँ और किसको लेने लो? गाड़ी चेंज करो, वो जीप ले लो, वो जीप ले लो। कोई जरूरत नहीं। अबे यार कहीं और चल, यहाँ से अभी बंदे मार के तो निकले हैं। रेड जोन। सामने कंपाउंड पे बंदे हो सकते हैं। हम्म, 70 बहुत ज़्यादा होगी। अभी ये जगह पे हो सकते हैं, मतलब कोचिंग का स्क्वाड हाउस चेक, कोचिंग का स्क्वाड हाउस चेक करते रहो, वहाँ पे चांस है। पीछे मैंने सोचा वो पीछे वाले घर। हाँ
इसके ऊपर ले रहा हूँ। यहाँ से बंदे भैंचो देख। घुसड़ी वाले बंदे हैं कहाँ? ऊपर कहाँ दिख रहे? चल चल बैठ तो बैठ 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 बैठ। वो वही होंगे। चल ढूंढ के मारेंगे चलो। अविनाश कहाँ है? ओ दानिश आया जल्दी। हाँ रुक रुक रुक। ओके ओके ओके। गाड़ी तैयार कर अविनाश। गाड़ी तैयार। पिक मत दे पिक मत दे पिक मत दे। नहीं आएंगे। हाँ वो देख तो फ्यूल है ना कि फ्यूल है कि नहीं। लेके जा लेके जा लेके जा। जल्दी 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 घुसा। डायरेक्ट ड्रोन मिले। बंदा दिखे तो तभी फायर करते तो। गाड़ी में तेल है ही नहीं। कब का गाड़ी दिखी? ओ भाई सामने वाला रिच पे है बंदा। ये M24 जब अबे नीचे रिच पे है बहन। खाया एक खाया।
हेड वेड मारा था उसको।